Hi everyone, namaste, welcome back to my channel and today I am going to share कि वो ऐसी कौन सी चीज़ थी जिसने मेरी bumpy skin को एकदम smooth करने में बहुत help की and that too very quick. So before getting into the product कि मैंने क्या चीज़ use की, I want to tell you guys that एक तरह के disclaimer दे रही हूँ कि in no means I'm a dermatologist and I have tried this product after doing a lot of research on internet and thought of ki chalo try karte hain and see what are the results like. There is no harm in trying and I actually got the results which made me so happy. So I'm no dermatologist, so meri personal research thi jiski wajah se maine ye product try kiya. And you can also try if you are facing the similar problem and but I will give you some you know pros and cons like of this product, तो वो भी मैं आपको बताऊँगी. That if you are trying this product, you are trying it on your own risk. I'm just letting my experience out, that's it. So it's totally your choice whether you want to try or not try, because it's not meant for your skin, it's not meant for your face skin basically. So मेरी skin पे lately like 2 महीने पहले छोटे छोटे bumps होने लग गए थे, like forehead पे भी थे थोड़े बहुत, cheeks पे भी थे. And with some hormonal acne. Acne I get ki it can be due to lot of reason, due to hormonal imbalance, due to medication. Acne I still get it. But jo chote chote bumps jo lagte hain whiteheads ki tarah, but there's nothing inside and aap pop karne bhi kyunki bhi koshish karte ho, but nothing comes out, which irritates a lot. And being a makeup lover, this thing was like really disturbing me, because अगर आपके चेहरे पे scars हैं, marks हैं, आप you can still hide them by correcting color, by color correction. But if your skin texture is up and down, bumpy है, तो आप जितना भी makeup कर लो, texture कहीं ना कहीं छुपाने में मुश्किल आती है, दिक्कत आती है. Especially when you apply a highlighter, it kind of reflects back and वो जो skin texture है वो ज़्यादा अच्छे से विजिबल होता है, तो इट्स नॉट अ गुड फीलिंग, ट्रस्ट मी. स्पेशली व्हेन आई यूज्ड टू वेयर मेकअप, बेफेस इट वाज स्टिल फाइन, बट मेकअप करते ही वो बहुत गंदी सी केकी सी लुक आती थी बिकॉज ऑफ द टेक्सचर. सो आई वाज क्वाइट डिस्टर्ब्ड अबाउट दिस एंड आई ट्राइड लॉट ऑफ थिंग्स टू क्लियर दैट टेक्सचर. एक्ने के लिए ऑफकोर्स इट वॉज हार्मोनल अ लिटल बिट. आई स्टिल गेट ब्रेकआउट्स हियर एंड देयर, बट दे आर still okay because I know they are pimples, you know, it's not anything which I don't understand. So but bumpy skin was something jo mujhe samajh nahi aa rahi thi what happened and how to cure it. So I watched a lot of videos, YouTube videos on this. I don't know whether you guys know about this product or not, but let me tell you, this is a shampoo. What? Yes, you heard me right, this is a shampoo. Specifically, it's an anti-dandruff shampoo and I used it on my face. Yes, and this will cost you under 300 और इस शैम्पू ने मुझे सिर्फ और सिर्फ 3 दिन में रिजल्ट्स दिए हैं. आई वॉज अमेज्ड टू सी द रिजल्ट्स इन जस्ट 3 डेज. माई स्किन वॉज लुकिंग much smoother in just 3 days. I have used it for a week and I still use it in between, like week mein ek baar laga liya, but now I'm not a continuous user of this product because it has it can give you side effects as well if you use for a longer term, especially on your face. So isliye main ab beech beech mein lagati hu, but jab constantly meri skin pe bahut bumpiness thi, maine constantly ise for 7 days lagaya and 3 दिन में तो रिजल्ट्स मैंने दिए. एंड आई शेयर द पिक्चर ऑन इंस्टाग्राम, द बिफोर एंड आफ्टर पिक्चर्स, एंड इफ़ यू फॉलो मी ऑन माई इंस्टाग्राम आपने देखा कि कितना ड्रास्टिक चेंज था. और इतनी जल्दी कोई प्रोडक्ट इतना चेंज दे तो थोड़ा सा लगता है कि इज दिस फॉर रियल, लाइक जस्ट इन 3 डेज, दैट टू अंडर 300, इज दिस पॉसिबल? येस, इट वॉज टोटली पॉसिबल इन माई केस. सो लेट मी रिवील द शैम्पू. बेसिकली इट्स अ निजरॉल शैम्पू. निजरॉल शैम्पू इज अ मेडिकेटेड शैम्पू फॉर डैंड्रफ. येस, एंड इट्स अ वेरी वेरी गुड शैम्पू फॉर डैंड्रफ. और ये मेरे घर में ऑलरेडी अवेलेबल था जब मैंने इसके बारे में रिसर्च किया. सो आई थॉट ओके, लेट्स गिव
give it a try. And within and after the first application, I actually felt my मतलब दिखने में मतलब मुझे इतना ज़्यादा difference नहीं लगा, but touch करने पे मुझे अपनी skin smoother लगी. So I thought, okay, I will give it a try like for a week or so, and I'll see the results. और specially लगाने से पहले मैंने before picture खींची थी ताकि मैं result compare कर सकूँ. So this is Nizoral. So अगर आपने ये use करना है, make sure you should get Nizoral 2%. So yeah, it's good for your hair as well. So you can shampoo it, you can apply it on your face. But I have to tell you that how to apply. वो मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगी कि कैसे अप्लाई करना है. तो बिफोर आई गेट इन टू दी वीडियो, जस्ट गो एंड सी हाउ आई यूज़ दिस प्रोडक्ट. सो गाइज, यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ कि Nizoral कैसे आपने यूज़ करना है फेस पे. तो आपका फेस एकदम क्लीन होना चाहिए, वॉश्ड एंड विदाउट मेकअप, एंड इट शुड बी ड्राई. सो आई एम जस्ट गोना टेक अ लिटिल बिट ऑफ Nizoral और इसको इस तरह से अपने फेस पे लगाऊंगी, जस्ट लाइक अ नॉर्मल मास्क, जैसे कि आप कोई भी पील ऑफ मास्क लगाते हैं उसी तरह से मैं इसे लगाऊंगी. आपका फेस अच्छे से ड्राई होना चाहिए, नहीं तो अगर वेट होगा तो ये लेदर होना शुरू हो जाएगा, झाग निकलनी शुरू हो जाएगी, एंड वी डोंट वांट दैट. तो इस तरह से अच्छे से लगा लेना है, एंड वी हैव टू वेट फॉर एटलीस्ट 15 मिनट्स, एंड उसके बाद हम इसको वॉश करेंगे. और वॉश भी आपने आराम आराम से करना है ताकि कोई झाग ना निकले. इसे बस पानी से आपने धोना है, बस आपने ये कोशिश करनी है कि इसमें कोई झाग ना निकले. तो फेस वॉश करने के बाद इसे एक टॉवल की मदद से फेस को अच्छे से ड्राई कर लें, जस्ट लाइक दिस, एंड दैट्स इट. दिस इज़ हाउ आई यूज्ड Nizoral ऑन माय फेस, एंड आप भी इसी तरह से यूज़ कर सकते हैं. एंड पहली ही एप्लीकेशन के बाद आपको स्किन स्मूदर फील होगी, चाहे विजिबल डिफरेंस ना हो बट डेफिनेटली फील करने पे स्मूथ फील होगी. ऑलराइट, सो आपने देख लिया कि मैं ये प्रोडक्ट कैसे यूज़ करती हूँ. एंड आफ्टर यूजिंग दिस आई जस्ट अप्लाई सम सीरम लाइक विटामिन सी और ई सीरम और बोथ कम्बाइंड जस्ट टू गेट रिड ऑफ दी मार्क्स. सो जो आपने ध्यान रखना है, आपने Nizoral शैम्पू 2% लेना है. अगर आपको Nizoral बाई Nizoral नेम से नहीं मिलता तो आपने बस ये ध्यान रखना है, आई विल राइट इट डाउन वट थिंग इट हैज़, लाइक वट केमिकल इट हैज़. इट इज़ कीटो कोनाजोल, आई होप आई एम प्रोनाउंसिंग इट राइट. इट इज़ कीटो कोनाजोल 2%. सो यू हैव टू गेट दैट शैम्पू. दिस इज़ Nizoral एंड दिस इज कीटो सिप. बोथ कंटेन्स द सेम थिंग, कीटो कोनाजोल 2%, एंड बोथ वर्क्स सेम फॉर मी. दोनों ही रेड कलर में हैं जो मैं अपने फेस पर लगाती हूँ, बट in market there is Nizoral available in blue color as well, so that's also fine. बस आपने ये देखना है कि कीटो कोनाजोल होना चाहिए 2%. सो या जैसे कि मैंने एप्लीकेशन वीडियो में भी बताया दैट यू डोंट हैव टू लेदर इट अप. आपने झाग नहीं निकालनी है इसकी, जब भी आप लगाएंगे एज अ मास्क इसको आराम से निकालिए, जितनी कम से कम झाग निकले उतना बेटर है. बिकॉज अगर आप इसे लेदर करेंगे, इसकी झाग निकालेंगे तो ये एक्टिवेट ज़्यादा हो जाएगा, जो कि आपकी स्किन के लिए लाइक फेस स्किन के लिए काइंड ऑफ हार्मफुल हो सकता है. बिकॉज वी डोंट वॉन्ट दैट मच एक्टिवेटेड प्रोडक्ट ऑन आवर फेस स्किन, बिकॉज हमारी फेस की स्किन स्कैल्प से अलग होती है. सो वी डोंट वॉन्ट दैट. एंड या सो स्पेशली जिनके फोरहेड पे बम्पीनेस होती है, दैट्स बिकॉज ऑफ डैंड्रफ. और ये काम इसलिए करता है बिकॉज दिस इज़ एंटी फंगल, और ये जो बम्पीनेस हमारे चेहरे पे आ जाती है वो बेसिकली फंगस की वजह से आती है. सो दिस एंटी फंगस शैम्पू एक्चुअली हेल्प्स टू यू नो हील दैट बम्पीनेस. एंड मार्केट में कीटो कोनाजोल की क्रीम भी मिलती है, यू कैन गेट दैट एज वेल इफ़ यू डोंट वांट टू यूज़ शैम्पू. शैम्पू वॉज अवेलेबल इन माई बाथरूम बिकॉज मैं कई बार यूज़ करती हूँ, क्योंकि मुझे वेदर चेंज पे डैंड्रफ हो जाता है. सो ये हमेशा मेरे बाथरूम में रहता है, सो मेरे बाथरूम में ऑलरेडी अवेलेबल था. सो आई जस्ट थॉट ऑफ गिविंग इट अ ट्राई, एंड आई ट्राइड इट एंड इट वर्क्ड फॉर मी. कुछ चीज़ें आपने ध्यान रखनी है इसे यूज़ करते हुए. जब भी आपने ये अपने चेहरे पर लगाना है, अगर आपको किसी भी तरह की बर्निंग सेंसेशन होती है या फिर आपको बहुत इचिंग होती है, देन प्लीज़ इमीडिएटली रिमूव इट, बिकॉज इट कैन हार्म योर स्किन. इट कैन यू नो गिव यू बर्न्स और समथिंग लाइक दैट, बिकॉज थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है. लेदर करेंगे तब भी ये बर्न्स दे सकता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है. तो ये आपने ध्यान रखना है. अगर आपको ज़रा सी भी अनकम्फर्टेबलनेस फील होती है तो प्लीज़ स्टॉप यूजिंग इट. दैट मीन्स इट इज़ नॉट सूटिंग यू. मे बी आपकी जो बम्पीनेस है वो किसी और वजह से है, मे बी दैट्स वाई आपको वो सूट नहीं कर रहा. आप हल्की सी टिंगलिंग सेंसेशन होती है, दैट्स फाइन, बट इट इफ इट्स लाइक अनबेरेबल इचिंग और बर्निंग सेंसेशन, प्लीज़ स्टॉप यूजिंग इट.
and do not use it on acne. I really want to say this because it's not meant for acne, it's for bumpy skin jo ki acne nahi hota hai. So it will help in that. Acne can be due to lots of reason, but this particular product just helps in, you know, getting rid of that fungal thing on your face jo aapko pata bhi nahi chalta ki face pe hai. Hum bumpiness ko kabhi itni dhyan se dekhte hi nahi hai, dermatologist ke paas jaate hi nahi hai because it's not hame problem zyada deti nahi hai, but you can just try this. And even after using this you still have bumpiness, then it's not because of any fungal thing on your face, it's because of something else. So us case mein I would recommend to go and see a doctor. So yes, that was the product which helped me clear my skin. Aur aap dekh sakte hain, I have literally no makeup on. I do have scars, but I don't have any bumpiness. Like, my skin is so smooth. So I am pretty happy with my skin right now and love this stuff. Love this. It worked for me. I hope it works for you as well. So yeah, that's it for the video. I hope ye video aapko achhi lagi hogi and I will see you guys in my next video. And agar aap pehli baar meri video dekh rahe hain aur aapko achhi lagi to please subscribe, help me grow, and I will see you in my next video. Bye.